بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے.
الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گرامی محتشم ہر سال کی طرح آج پھر مالک نے موقع دیا ہے در اقدس شہنشاہ ولایت حضور قبلہ عالم پیر سید حسین علی شاہ کے در دولت پر در اقدس پر کربلا والوں کی یاد میں ذکر امام علی مقام حضرت آقا مولا آقا حسین علیہ السلام کے ذکر خیر کے لیے حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے اور جس میں سادات کرامی علماء اہل سنت پیران اعظم شرکت فرما رہے ہیں اور خصوصی فیضان کرم فیضان گنج کرم حضور قبلہ عالم پیر سید ولایت علی شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ حضور قبلہ عالم پیر سید عبدالستار حسین شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ حضور قبلہ عالم پیر سید فضل حسین شاہ سرکار کا خصوصی فیضان کرم حضور قبلہ عالم پروردہ گوش ولایت معرفت حقیقی نسبت سخی سلطان العارفین سلطان باہو پیر سید حسین علی شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ اور خصوصی فیضان مکہ اور مدینہ منورہ سے جو خصوصی آ رہا ہے حضور قبلہ عالم پیر سید حنیف علی شاہ بخاری لجپال کا فیض ہے اور صدارت و سرپرستی فرما رہے ہیں معرفت حقیقی نسبت قادری صاحبزادہ والا شان پیر زادہ صاحبزادہ پیر سید عمر علی شاہ بخاری دامت برکاتہ القدسیہ صاحبزادہ سید تزاز حسین شاہ صاحب اور یہ فیضان حسینی فیض ہے یہ فیضان حسینی فیض ہے آج آقا حسین کی یاد میں جو چہرے نظر آ رہے ہیں غمناک آ رہے ہیں کوئی ایسا چہرہ نہیں جو غم حسین میں اشک بار نہیں تو کربلا والے ہمیں درس رضا دیتے ہیں کربلا والے ہمیں درس رضا دیتے ہیں تیر بے تیر بھی کھا کر وہ دعا دیتے ہیں کربلا والے ہمیں درس رضا دیتے ہیں تیر پہ تیر بھی کھا کر وہ دعا دیتے ہیں اب نہ مانگیں گے کبھی پانی چچا لوٹاؤ اب نہ مانگیں گے کبھی پانی چچا لوٹاؤ خشک ہونٹوں سے یہ معصوم صدا دیتے ہیں بولی زینب میرے بابا کو بلا کر لاؤ بولی زینب میرے بابا کو بلا کر لاؤ گھر بلائے ہوئے مہمان کو سزا دیتے ہیں صدقے شبیر کے میں قربان حسن کے جاؤں صدقے شبیر کے میں قربان حسن کے جاؤں دین کے نام پہ جو سر کو کٹا دیتے ہیں دین کے نام پہ جو سر کو کٹا دیتے ہیں ہائے وہ قید جو سو نہ سکے تھے عابد ہائے وہ قید جو سو نہ سکے تھے عابد ہائے بیمار کو زنجیر پہنا دیتے ہیں تو گرامی محتشم قرآن پڑھ کے دیکھ لے ہجرت کی رات کو قرآن پڑھ کے دیکھ لے ہجرت کی رات کو رب نے رضائیں بھیج دی اپنے ولی کے ہاتھ راضی علی کو کرنا ہے
राजी खुदा को करना है, राजी अली को कर। कौनैन की निजात है मौला अली के हाथ। तो बड़े अदब से इस महफिल का आगाज अल्लाह की लारे किताब कुरान करीम से करते हैं। जनाब हाफिज अब्दुर रहीम साहब तशरीफ लाएंगे और इस महफिल पाक का आगाज अल्लाह की लारे किताब कुरान करीम से फरमाते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين। मेरे मौला तेरी बारगाह विच इल्तिजा करनी है। मेरे मौला आज हमने तेरी बारगाह विच इल्तिजा करनी है, एक गुनाहगार ने बख्शिश की दुआ करनी है। मेरे मौला आज हमने तेरी बारगाह विच इल्तिजा करनी है, एक गुनाहगार ने बख्शिश की दुआ करनी है। मेरी रूह मेरिया सावान तहारत दे दे क्योंकि तेरे हबीब किबरिया की सना करनी है। और लफ्ज जब तक वजू नहीं करते, शाह जी हजूर उमर शाह सरकार तशरीफ फरमा है, लफ्ज जब तक वजू नहीं करते हम तेरी गुफ्तगू नहीं करते। उनका दामन वफा से खाली है जो तेरी जुस्तजू नहीं करते। और जब मदीने की बात होती है तो रक्से में कायनात होती है। कह दो सुभान अल्लाह। जब मदीने की बात होती है तो रक्स में कायनात होती है। हुसन होता नहीं हसीनों में उनके रुख की जकात होती है। हुसन होता नहीं हसीनों में और खालिके अजल साहिब कुल माल की हस्ती मैं तेरे लिए हरफे जली सोच रहा हूँ। खालिके अजल साहिब कुल माल की हस्ती मैं तेरे लिए हरफे जली सोच रहा हूँ। कई वर्ष बीत गए दश्ते सुखन में तू क्या है अभी तक मैं यही सोच रहा हूँ। और अव्वल से भी अव्वल है तू आखिर से भी आखिर कब से है कहाँ तक है खबर थी न खबर है रखता भी नहीं कान तू सुनता है दुआएं। कह दे सुभान अल्लाह। रखता भी नहीं कान तू सुनता है दुआएं। आंखें भी नहीं मगर हर शय पे नजर है। आंखें भी नहीं मगर हर शय पे नजर है। और मेरे अल्लाह कहां से वो जुबान आए कि तेरा जिक्र हो सके। मेरे अल्लाह कहां से वो जुबान आए कि तेरा जिक्र हो सके और तेरे हबीब की सिफत तो सना हो सके। फिर भी तेरा ही फजल है और तेरे महबूब का कर्म है कि इस पाक पकीजा मनज़्ज़ा मुतहरा महफिल में हाजरी का शर्फ हासिल हो रहा है। और सबसे पहले अल्लाह तबारक ताला ने अर्शे अजीम पर महबूब की महफिल सजाई। शाजी एक वो महफल थी जो मदीना मुनव्वरा की बस्ती में सजाई गई जिसमें हजरत हसन पढ़ने वाले थे और महबूबे करीम सुनने वाले। फिर वो कैसा समा होगा कैसी वो घड़ी होगी जब पहली नजर उनके रोजे पे पड़ी होगी। फिर हजूर के आशिकों साधकों ने जमीन के कोने कोने पर जिक्र हबीब की धूम मचा दी। धूम उनकी नातखानी की मचाते जाएंगे और या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे। बुलंद आवाज से कहें सुभान अल्लाह। और या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे। और मेरा ईमान है कि जहां जहां कमली वाले आका की महफिल होती है वहां अल्लाह की रहमतों का नजूल होता है। ये नजूल होता है क्योंकि अल्लाह की हम जलवा करी देख रहे हैं या हुस्न जमाल मदनी देख रहे हैं। जिस वक्त पढ़ो सल्ले अला आले मोहम्मद जिस वक्त पढ़ो सल्ली अला आले मोहम्मद समझो के रसूल अरबी देख रहे हैं। और उठी नजर तो उनके कर्म पर ठहर गई। बाबा जी उठी नजर तो उनके कर्म पर ठहर गई। दिल क्या सबर गया मेरी किस्मत सबर गई। हिजरे नबी में आ कहां तक भी असर गई। तड़पे जो हम इधर तो मदीने खबर गई।
तड़पे तो हम इधर तो मदीने खबर गई और महबूबे खुदा सज्जदो सरबर के बराबर लाओ तो कोई मेरे पैगंबर के बराबर। अरे लाखों है जमाने में सिकंदर के बराबर पर कोई नहीं आका तेरे नौकर के बराबर। कह दो सुभान अल्लाह। कोई नहीं आका तेरे नौकर के बराबर। और काबा में विलादत हुई शाजी, काबा में विलादत हुई, मस्जिद में शहादत। होगा ना हुआ है कोई हैदर के बराबर, होगा ना हुआ है कोई हैदर के बराबर। अरे नादान उन्हें अपना सा कहते हैं नियाजी, अरे जर्रा नहीं होता कभी गौर कर। तो बड़े अदब से, बड़े अदब से आओ बारगाह रिसालत इमाम में नजराने अकीदत के लिए। आज मैं एक बात खुसूसी करना चाहता हूँ, जितने भी सनाखाने मुस्तफा तशरीफ लाए हैं आज इमाम अली मकाम का जिक्र होगा, आका हुसैन का तज़किरा होगा, आका हुसैन की शान में मदहा पड़ी जाएगी। तो बड़े अदब से तशरीफ लाते हैं बारगाहे रिसालत इमाम में, अकीदत के फूल पेश करेंगे। जनाबे मोहम्मद ज़ीशान नक्शबंदी साहब तशरीफ लाते हैं और अपनी हाजिरी मेरे हजूर क़िबला आलम के दरे दौलत पर ये बड़े अदब से दुरूद पाक पढ़िएगा। ताकि सल्लल्लाहु अलैका या या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सब प्यार मोहब्बत पढ़िए। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मोहम्मद सल्ले अला शफीना सल्ले अला मोहम्मद सल्ले अला रहीमना सल्ले अला मोहम्मद सल्ले अला सल्ले अला सल्ले मदीने पहुंचा दियो ते परवे सदा दरूद दरूद जन्नबी ते अनताई हजूरियां हुंदियां ने ऐसा सोने दा कुर्ब नसीब हुंदा ते फिर कदी भी ना दूरियां हुंदियां ते जद भी बड़िए I'm
असा सारियां पूरियां हुंदियां ते मोहब्बत दा प्यार ना पढ़ो सले आला नबी ए ना सले आला मोहम्मद सले आला शफी ए ना नबीदा नवसाया कर बलिदाने नबीदा बचपन जवानी गुजरी हुई ना वो छड़ना बड़ा मुश्किल होता है। पीर शबीर मेरा छड़ के आ गया
निभाने दो गुट पानी बिना जाल मा तो मंगे आ